السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه جزيلا جميلا دائما بدوام ملك الله. سبحانك اللهم ربي وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. وقال الله سبحانه وتعالى: كل نفس ذائقة الموت. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. بزرگان محترم، نوجوانان اسلام اور عزیز طلبہ، زندگی جس طرح ایک حقیقت ہے، موت بھی اسی طرح ایک حقیقت ہے. زندگی جس طرح سے انسان کو حاصل ہوتی ہے، اسی طرح وقت آنے پر ہر جاندار کو موت بھی آ جاتی ہے. موت و حیات کی حقیقت اور زندگی اور موت اللہ کی ملکیت ہے. مسلمان کے لیے، ایمان والوں کے لیے زندگی اللہ کی ایک نعمت ہے، اسی طرح موت بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک رحمت ہے. جو پیدا ہو گیا اس کو مرنا ضرور ہے، جو دنیا میں آ گیا اس کا جانا ضروری ہے. جس طرح سے زندگی اللہ کی ملکیت ہے، اسی طرح موت بھی اللہ کی ملکیت ہے. یہ دونوں چیزیں اللہ تعالیٰ نے کسی اور کے ہاتھ میں نہیں رکھی. زندگی کا دروازہ جب کھلتا ہے جب اللہ چاہتے ہیں، اور موت کا دروازہ بھی اسی وقت کھلتا ہے جب اللہ چاہتے ہیں. پہلے سے کوئی اطلاع نہیں آتی ہے کہ صاحب تھوڑا دن آپ کا انتقال ہو رہا ہے، آپ تیاری کر لو. ان اللہ عندہ علم الساعة، یہ اللہ تعالیٰ ہی کو معلوم ہے کہ قیامت کب آئے گی. اللہ نے کسی اور کسی کو معلوم ہے. امام محمد ابن غزالی رحمت اللہ علیہ نے خواب دیکھا کہ حضور علیہ السلام والسلام تشریف فرما ہے، آپ نے سلام کیا اور آپ دو زانوں ہو کر بیٹھ گئے. تو دل میں یہ خیال آیا، کیوں نہ آقا سے یہ پوچھ لیا جائے کہ میری زندگی کتنی باقی ہے، تاکہ اور اچھی طرح سے عمل کر لیا جائے، آخرت کی تیاری کر لی جائے. تو خواب میں پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اب میری زندگی کے دن کتنے باقی ہیں؟ تو حضور علیہ السلام نے زبان سے کچھ نہیں فرمایا، بلکہ اس طرح سے اشارہ کیا، یہ یعنی پانچ آنکھ کھل گئی. اب سجوپن میں پڑ گئے، پریشان ہیں کہ آئے پانچ دن باقی ہیں زندگی کے، یا پانچ ہفتے ہیں، پانچ مہینے ہیں، پانچ سال ہیں، پانچ گھنٹے ہیں، کچھ پتا نہیں. تو آپ نے علامہ ابن سیرین کے پاس اپنی خادمہ کو بھیجا کہ یہ مت کہنا یہ خواب غزالی نے دیکھا ہے، بلکہ یہ کہنا کہ یہ خواب میں نے دیکھا ہے. تو خادمہ نے یہ خواب بیان کیا اور کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے زبان سے کچھ نہیں فرمایا، بس ہاتھ کا ایک اشارہ ایسے کر دیا. اب سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ اس اشارے کا مطلب کیا ہے. امام ابن سیرین نے فرمایا کہ تم جھوٹی ہو، اس شہر میں اگر کوئی ایسا خواب دیکھ سکتا ہے تو غزالی کے علاوہ کوئی نہیں دیکھ سکتا، کیونکہ یہ تعبیر جو ہے
علم سے متعلق ہے, اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم چاہے آدمی کو علمی تعبیر نہیں دے سکتے. لہذا سر بتاؤ کہ یہ خواب کس کا ہے؟ تو خادمہ نے کہا آپ صحیح فرما رہے ہیں, دراصل یہ خواب امام غزالی کا ہے. تو علامہ نے فرمایا اب تو نے صحیح بات کہی تو میں تعبیر دیتا ہوں. حضور علیہ السلام و سلام سے امام غزالی نے پوچھا کہ میری موت کے کتنے دن باقی ہیں, تو حضور علیہ السلام و سلام نے ہاتھ کے اشارے سے ایسے فرما دیا پانچ, زبان سے کچھ نہیں کہا. اس سے مراد ہے کہ قرآن کریم کی وہ آیت جس میں پانچ چیزوں کا اللہ نے ذکر فرمایا ہے, کیا ہے؟ ان اللہ عنده علم الساعة, کوئی نہیں جانتا سوائے اللہ کی کہ قیامت کب آئے. وَيُنَزِّلُ الْغَيْثَ, اور بارش کب آئے. ہمارے نوجوانوں کو اشکال ہوگا کہ آپ کو ریڈیو سے اور ٹیلی ویژن سے اور محکمہ موسمیات سے جی پہلے ہی بتا دیا جاتا ہے کہ کل بارش آنے والی ہے. یہ ایک علم ہے, علم فلکیات, علم موسمیات. اس میں وہ یہ نہیں بتا سکتے کہ شدت کی بارش ہوگی اور اسی مقام پر ہوگی دوسرے مقام پر نہیں ہوگی اور اتنے وقت سے اتنے وقت تک ہوگی, ایسا نہیں بتا. ایک اندازہ ہوتا ہے, صحیح بھی ہوتا ہے کہ غلط بھی ہوتا ہے. تیسری چیز فرمائی وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ, اور کسی کو معلوم نہیں کہ ماں کے شکم میں کیا ہے, لڑکا ہے یا لڑکی ہے. آج تو مشینیں آ گئی, پہلے پوچھ لیا جاتا ہے کہ بھائی بتاؤ ہونے والا بچہ جو ہے لڑکی ہے یا لڑکا ہے. چلو یہاں تک غلط پتہ لگا لیا تو آگے کون بتائے گا کہ یہ جو ہے اچھا ہے یا برا ہے, نیک ہے یا بد ہے, غریب ہے یا امیر ہے, اس کی عمر کتنی ہوگی اور اس کے نسبت میں کیا لکھا ہے, یہ کوئی نہیں بتا سکتا, یہ اللہ ہی کو معلوم. وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ, ماں کی شکم میں جو بچہ ہے اس کا مقدر اللہ ہی جانتا ہے کہ وہ کس نہج کا بچہ پیدا ہوگا. وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا, چوتھی بات فرمائی کسی کو معلوم نہیں کہ کل کون آدمی کیا کرنے والا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ کل کا پروگرام یہ ہے لیکن کوئی اور کام آ گیا تو ملتوی ہو جاتا ہے. کتنے لوگ ہیں کہ اگلے دن کا پروگرام رکھتے ہیں لیکن موت آ جاتی ہے, کوئی حادثہ آ جاتا ہے, کوئی اور رکاوٹ آ جاتی ہے, تو کل بندہ کیا کرنے والا ہے یہ اللہ کو معلوم ہے, کسی کو معلوم نہیں. وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ, اور یہ کسی کو معلوم نہیں کہ کس کی موت کون سی زمین کے کون سے حصے پر آئے. آدمی سوچتا ہے کہ موت تو آنا ہے, سفر میں ہے موت آ جاتی ہے, ٹرین میں ہے موت آ جاتی ہے, جنگل میں ہے موت آ جاتی ہے. آدمی ابھی سویا, صبح اٹھنے کے لیے اٹھنے کا کوئی معاملہ ہی نہیں رہتا, موت آ جاتی ہے. کہاں کب کس وقت کون سی جگہ موت آئے گی یہ صرف اللہ کو معلوم. ان اللہ علیم خبیر, اور بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ ہی سب سے زیادہ جاننے والے اور خبر رکھنے والے ہیں. تو امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری عمر کے کتنے دن باقی ہے, تو آپ نے فرمایا ان پانچ چیزوں کا علم کسی کو معلوم نہیں سوائے اللہ. حالانکہ میرے اور آپ کے آقا سرور کونین تاجدار مدینہ احمد مصطفیٰ حضرت محمد مصطفیٰ زور سے کہیے صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ آدمی کے ساتھ دو چیزیں ہمیشہ رہتی ہیں, ایک رزق اور دوسری موت. جب آدمی چلتا ہے تو یہ دونوں اس کے ساتھ ساتھ چلتی ہیں, جب آدمی ٹھہرتا ہے بیٹھ جاتا ہے تو یہ اس کے ساتھ ٹھہر جاتی ہے, یہ کبھی الگ نہیں ہوتی. اب اس میں دو باتیں, یعنی گویا آدمی جہاں بھی جا رہا ہے تو وہ اپنا رزق اپنے ساتھ لے کر جا رہا ہے. کسی کے یہاں مہمان بن کر جائے, کسی کے یہاں دوست بن کر جائے,
या मुसाफिर बनकर जाए उसका रिस्क उसके साथ है। ये तकवीनी निजाम है, ये खुदाई निजाम है कि बंदा जहां जा रहा है उसका रिस्क उसके साथ। अब कोई ये कहे कि साहब मैंने तो अपने मेहमान को अपने दोस्त को ये खिलाया ये खिलाया, अरे भाई तेरी क्या हैसियत खिलाने की, अल्लाह ने पहले ही उसके साथ रखा है खाना। और अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तुम अगर चाहो अपनी कुदरत और अपनी ताकत से एक लुकमा इस्तेमाल नहीं कर सकते। अल्लामा कमालुद्दीन दमीनी रहमतुल्लाह अलैह ने हयात हैवान में लिखा है कि अब दोपहर का जो खाना तैयार होने वाला है हर आदमी के लिए, ये शाम का जो खाना तैयार होने वाला है जो मिलेगा हमको और आपको, उस खाने के एक लुकमे पर 200 आदमियों की मेहनत होती है, तब वो खाना तैयार होकर आपके सामने लाकर रखा जाता है। कोई उसका दाना लाकर जमीन में डालता है, कोई उसको निराता है, कोई उस फसल की हिफाजत करता है, कोई फसल काटता है, कोई फसल लेकर काटने के बाद बाजार में पहुंचाता है, फिर मंडी वाला छोटे दुकानदारों को भेजता है, फिर वहां से घर वाले लेकर जाते हैं, फिर वहां से जो है उसको पीसा जाता है, फिर तैयार किया जाता है। अब उसके बाद वो दस्तरखान पर सजाया जाता है। आज शाम में या दोपहर में जो खाना आदमी को मिलता है 200 दिन पहले से उसकी तैयारी चलती है, 200 दिन पहले से। और खुदाई निजाम के वक्त पर वो पहुंच जाता है। बड़े से बड़ा बादशाह भी अगर ये चाहे कि खुदाई इमदाद के बगैर मैं खाना खा लूं तो नहीं खा सकता। रिवायात में एक बादशाह का वो जिक्र आता है कि उस पर अल्लाह ताला ने अजाब भेजा, कहर भेजा और तमाम जानवर सूख गए, खेतियां सूख गई, दरख्त सूख गए, खाने की अशिया की किल्लत हो गई, जानवरों को काटा जाता तो सिवाय हड्डी और चमड़े के कुछ नहीं निकलता, यहाँ तक के पूरे मुल्क के लोग जो है हिजरत कर गए, कोई कहीं कोई कहीं, कोई चला गया कोई मर गया। शाही महल में सोने और चांदी हीरे जवाहरात के ढेर लगे हुए हैं, लेकिन उसको खा नहीं सकता। अल्लाह ताला ने एक फरिश्ता भेजा, अल्लाह की जात बड़ी बेनियाज है, जब इंतकाम पर आती है अल्लाह अजीज इंतकाम, फिर उससे बेहतर कोई इंतकाम नहीं लेता। एक फरिश्ते को भेजा, उसने देखा कि उठाने यानी चने के दाने कुछ मुंह में डालता हुआ जा रहा है खाता हुआ। बादशाह जो था भूख से एड़िया रगड़ रहा था, तख्त शाही पर बैठा हुआ, उसने कहा वो जाने वाले जरा मेरी बात सुन जाओ। हाँ भी कहो क्या बात है। कि ये एक मुट्ठी दाने मुझे दे दो और ये सारी संतरत का खजाना तुम ले लो। इंसान अपनी ताकत और कुवत अपनी सलाहियत से एक लुकमा नहीं खा सकता। फरिश्ते ने उसके हाथ में वो दाने दिए, जैसे ही बादशाह के हाथ में वो दाने आए तो मिट्टी बन गए, मिट्टी बन गए। कहा है किस्मत, ये दाने भी मिट्टी बन गए। जब अल्लाह चाहते हैं तो किसी को नहीं छुड़ा, और जब चाहते हैं तो इतना रिस्क, इन्नल्लाह यरज़ुकु मन यशाउ बिग़ैरि हिसाब, बेशक अल्लाह जिसको चाहते हैं बे हिसाब रिस्क देते हैं। तो मैं अर्ज कर रहा था कि मौत एक हकीकत है, जिस तरह से जिंदगी एक हकीकत है, और जो आ गया उसको जाना है, उसको कभी यहां नहीं रहना। जो आज खंडर बने हुए हैं, हसन बिन सनान ने एक महल बनाया जिसमें 40,000 सुतून सदे मरमर के लगाए, और उन 40,000 सुतूनों में हीरे जवाहरात किस तरह टाके, जिस तरह से औरतें अपने कपड़ों पर जो है गोटा और थप्पा छापती है, लेकिन अभी 12 ही साल हुए थे उसको इस्तेमाल करते हुए। गनीम ने हमला किया और कैदी बड़ा कर ले लिया। बाद में जलजला आया, पूरा महल ढेर हो गया जी। अल्लाह की मदद के सामने कोई चीज नहीं, हर चीज को मौत है। हुजूर अलैहिस्सलाम के सामने किसी साहब के हाथ से एक मिट्टी का प्याला गिरा और टूट गया,
आपने फरमाया इसकी मौत है, हर चीज की मौत है। तो सहाबा ने पूछा या रसूल अल्लाह क्या इनको भी मौत है, फरमाया कि हाँ हर चीज को मौत है। मिट्टी का क्या है, जब टूट गया तो उसकी मौत आ गई। एक बादशाह ने महल बनाया, बड़ा अजीम शान महल, लोग दूर दूर से देखने के लिए उसको आ रहे हैं। वाह माशाल्लाह, क्या उड़ा बनाया, क्या बेल बूटे हैं, क्या इसकी सफाई है, क्या उमदगी है, कितना बेहतरीन बनाया है बनाने वालों ने। जब बनकर तैयार हो गया तो बादशाह ने महल के बाहर एक तख्त बिछाया और अपनी पूरी रियायत से कहा कि देखो अंदर तक जाकर कितना खूबसूरत बनाया है। तो पब्लिक आ रही थी, रियाया आ रही थी और देख रही थी और वाह वाह कर रही थी, माशाल्लाह सुभानअल्लाह कितना उमदा बनाया है, वाकई ऐसा महल तो कोई नहीं बना सकता। एक अल्लाह वालों का भी गुजर हुआ उधर से, बाल बिखरे हुए हैं, कपड़े फटे हुए हैं, दाढ़ी के बाल इतरे हुए हैं, पांव में चप्पल और जूते नहीं है, दीवारे मालूम हो रहे हैं। बादशाह ने कहा कि जाओ रजिया, तुम भी देख लो महल कितना अच्छा बनाया। कि हाँ हाँ मैं देखूंगा। अब वो देखने के लिए जब अंदर गए, वापस आए तो बादशाह ने हजरात तवस्सुर पूछा, क्योंकि पागल कर रहे थे देखने, जिन्हें लोग समझते हैं दीवाना उन्हीं में कुछ होश की बातें होती है। बादशाह ने कहा कहो बड़े मियां हमारा महल कैसा है। कहा कि महल तो बहुत अच्छा है लेकिन इसमें दो कमी, सारी दुनिया तो कह रही है इसमें कोई कमी नहीं और आप बता रहे हैं कि इसमें दो कमी है। तो बादशाह उठकर बैठ गया, कहा कि बताओ क्या कमी है। कहा कि पहली कमी तो यह है कि जिसने इस महल को बनवाया है वो अब कयामत तक इसमें नहीं रह सकता है, मौत आएगी और ये महल उससे छिप जाएगा। बादशाह ने कहा हाँ वाकई बात तो सही। अच्छा दूसरी कमी बताओ क्या है। कहा कि दूसरी कमी यह है कि तूफान आएंगे, हवाएं चलेंगी, बारिशें आएंगी, जलजले आएंगे, आसमानी बिजलियां गिरेंगी और ये फैल जाएगा, ये कयामत तक रहने वाला नहीं है। बादशाह की आंख में आंसू आ गए, बात सही कह रहे। कहा कि वो महल बना जिस महल को कभी मौत नहीं, वो महल बना जिसमें कभी तुझे सफेदी करने की जरूरत नहीं, वो महल बना जिसकी कभी मरम्मत करने की जरूरत नहीं, वो महल बना कि जिसके दरवाजे की कभी तुझे मरम्मत करने की जरूरत पेश नहीं आए। कहा कि वो महल क्या है। कहा कि वो जन्नत का महल है। लाकिन लजीन तकौ रब्बहुम लहुम जन्नातुन तजरी मिन तहतिहा अलअन्हार। जन्नत जो है वो मुत्तकी लोगों के लिए है, आज उसके महलात के नीचे जो है नहरें बह रही हैं। आज कोई अपने घर में स्विमिंग पूल बना लेता है, तैरने के लिए छोटे छोटे हौज बना लेते हैं तो कहते हैं कि साहब उसका घर तो बहुत बड़ा है, स्विमिंग पूल बना हुआ है। हालांकि अल्लाह ताला के नजदीक की कोई चीज नहीं। हुजूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया जन्नत एक खुश्क मैदान है, आप एक सुभान अल्लाह कहेंगे तो एक दरख्त लग जाएगा, दो सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कहेंगे तो दो दरख्त लग जाएंगे। जिसकी जमीन मुश्क और अंबर की है, जिसकी ईंटें सोने और चांदी की है, जिसका गारा मुश्क और अंबर का है, जिसके दरख्त सोने और चांदी के हैं, जब हवाएं चलती है तो जल तरंग स्मार्ट म्यूजिक किस्म के म्यूजिक उसमें से निकलते हैं, उन दरख्तों पर जो है फल लगने वाले, वो दरख्त कभी बूढ़े नहीं होंगे, उनमें कभी मौसम नहीं होगा कि साहब आपका मौसम आया तो आम लगेंगे और सेब का मौसम आया तो सेब लगेंगे, नहीं, हमेशा तमाम दरख्त अपने अपने फलों से लड़े रहेंगे, कभी जो है उनके फल कम नहीं होंगे, कभी कोई फल गिरकर सड़कर गिरेगा खराब नहीं होगा, कीड़ा नहीं होगा, कभी किसी फल में कोई कजी नहीं होगी। उन्होंने कहा देखो ऐसा महल तैयार, ऐसा बागीचा तैयार, ऐसा बागीचा तैयार।
मेरे भाइयों, मौत तो आनी ही है और मौत आएगी। फैजा जा अजलहुम ला यस्ताखिरून सा'अतन व ला यस्तक़दिमून। जब अल्लाह ताला ने दिन दिया है और वक्त आ जाता है मौत का, फिर एक लम्हा भी उसमें ताखीर नहीं। महमूद गजनवी के जब मौत का वक्त करीब आया तो महमूद गजनवी ने कहा है कि शाही खजाने के दरवाजे खोल दिए जाए और पब्लिक में ऐलान करा दिया पूरे मुल्क में, आ जाओ शाही खजाना खुला हुआ है, जो चाहे लेकर चले जाओ, जितना चाहे ले जाओ, कोई पाबंदी नहीं। लोग आ रहे हैं, कोई दामन भरकर ले जा रहा है, कोई थैली भरकर ले जा रहा है, कोई जेबें भरकर ले जा रहा है। एक बड़े मियां भी जो है महल के बाहर टेक लगाए बैठे थे, कपड़ों पर पेवन लगे हुए हैं, बाल इलझे हुए हैं, दीवाने मालूम हो रहे हैं। किसी ने कहा बड़े मियां, यहाँ बैठने से क्या होता है, अंदर जाओ अंदर। बादशाह का महल खुला हुआ है, खजाने के मुंह खोल दिए हैं, अंदर जाओ, खूब लुटाई हो रही है, तुम भी ले आओ। बड़े मियां हंसने लगे, मैं इसलिए नहीं आया हूं। क्या इसलिए आए हो? कहा कि मैं ये देखने के लिए आया हूँ कि महमूद ने दुनिया में भी खूब मौत उड़ाई और वहां जाने से पहले, यानी आखिरत में जाने से पहले, वहां भी खजाना भेज रहा है, वहां भी खजाना भेज रहा है। अल्लाह की मखलूक को जो दिया जाता है, अल्लाह के लिए जो लुटाया जाता है, उसका बदला अल्लाह देते हैं। कसीरा अल्लाह ताला फरमाते, कोई है जो हमें कर्ज दे ताकि हम उस कर्ज हसना को उसकी नियत के मुताबिक 10 गुना, 20 गुना, 1000 गुना, 1,00,000 गुना बढ़ाकर आप उसको दे। मेरे भाइयों, जिंदगी जो है ये मताए कलील है, ये बहुत थोड़ी सी है। इंसान को अपनी आखिरत की फिक्र करना चाहिए, आखिरत ही असल घर है। अल्लाहुम्मा ला आयशा इल्ला आयशा आखिरा। अल्लाह के नबी ने फरमाया, मेरे और आपके आका ने फरमाया, दुनिया का ऐश ऐश नहीं है बल्कि आखिरत का ऐश आराम आराम है, असल आराम है। आज हम थोड़ी सी दुनिया मिलती है तो इतने मुस्तगरब और इतने उसके अंदर मुनामिक हो जाते हैं कि दुनिया को नहीं खुद को भी फरामोश कर देते हैं। मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने फरमाया कि ऐ मूसा, हमने इंसान को 3 चीजें दी हैं और उन 3 चीजों को, उन 3 नियामतों को 3 चीजों में कैद कर दिया है। मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछा, अल्लाह वो नियामतें क्या है? फरमाया, हमने इंसान को सेहत दी है और सेहत को बीमारी में कैद कर दिया है। आदमी थोड़ी सी ताकत आती है तो सीरा तान कर अपने बाजू ऐसे करके चलता है कि मुझसे बड़ा कोई पहलवान नहीं। बराबर में अगर कोई कमजोर सा आदमी आ जाए तो ऐसे मारता है, हाँ मालूम नहीं कि मैं पहलवान, और जब बीमारी आती है तो झुक जाता है। क्या हुआ भाई? बीमार हूं, तबीयत खराब है। अल्लाह ने फरमाया, हमने इंसान को सेहत दी, उसको बीमारी में कैद कर दिया है। पूछा, या अल्लाह अब दूसरी नेमत क्या है? फरमाया कि हमने इंसान को खाने के लिए रिस्क दिया, अनाज दिया, उसको कीड़े में कैद कर दिया। अगर अनाज में कीड़ा ना लगता तो किसान जो है किसी को खेत में से कुछ ना दिया करता, सीधा वहां से अपने खेत से लाकर अपने घर में भर लेता। लेकिन आप मालूम है किसान को भी कि अगर इसको जल्दी से बेचा ना गया तो इसमें कीड़ा लग जाएगा, सुस्ती लग जाएगी, इसलिए ये मंडी को भेजता है। मंडी वाला सोचता है ज्यादा दिन रहा तो इसमें कीड़ा लग जाएगा, अब वो जल्दी से बाहर भेजता है, जल्दी से इसकी बिक्री होनी चाहिए। अब वो फिर जो है छोटे दुकानदारों के पास आता है, वो सोचता है कि खराब ना हो जाए, बरसात चल रही है, कीड़ा हो जाएगा, जल्दी बेचो। अब घर में आता है तो घर वाले सोचते हैं जल्दी खत्म करो, ऐसा ना हो खराब हो जाए। देख तो मालूम हुआ कि हर जगह इसको जल्दी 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 बेचा जाता है ताकि इसमें कीड़ा पैदा ना हो। अल्लाह ने फरमाया, मूसा अगर इसमें कीड़ा ना होता, कीड़ा ना लगता, तो एक आदमी
दूसरे आदमी को भूखा मार दे, लेकिन हमने इंसान को रिस्क दिया और उसको कीड़े में तब्दील कर दिया, कीड़े में उसको हमने कैद कर दिया है कि आप अगर नहीं बेचोगे तो ये सारा का सारा बेकार हो जाए। अर्ज किया या अल्लाह तीसरी नियामत क्या है, और मैं कि हमने इंसान को जिंदगी दी है उसको मौत में कैद कर दिया। अगर जिंदगी ही जिंदगी होती जैसे आखिरत में होगी तो फिर तो यहाँ दादा परदादा शकल दादा सब घर में बैठे रहते, औलाद को कहते बाहर निकलो ये घर मेरा है, और जब 50 साल का हो जाता है आदमी 60 साल का तो खुद ही बाहर रहने लगता है भाई ये तो बच्चों का है तो मेरा कुछ नहीं, भाई बच्चों का है बच्चों ही के लिए तो कमाया है जी? और अगर जिंदगी होती तो कहते नहीं नहीं तुम जाओ बाहर ये घर मेरा है। तो मालूम हुआ कि अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को जो नियामतें दुनिया में दी हैं ये सब टेम्पररी हैं, आरजी हैं, इनको इस्तकलाल नहीं है, इनमें जो है दवाब नहीं है, ये हमेशा के लिए नहीं है। यहाँ जो हम और आप आए हैं और सारी दुनिया के इंसान जो आए हैं वो अपनी आखिरत बनाने के लिए आए हैं, आखिरत बनाने के लिए आए हैं। ये दुनिया एक धोखा है, एक सुराग है, दुनिया जो है एक धोखा है। अल्लाह ने फरमाया कि ऐ मुसलमानों ऐ ईमान वालों तुम ये दुनिया को देखकर धोखे में ना आ जाओ, तो गैर मुस्लिमों के महल्ले को देखकर उनकी बड़ी बड़ी बिल्डिंगें उनके बड़े बड़े कारोबार शोरूम उनकी गाड़ियां देखकर धोखे में ना आ जाओ, ये धोखा है। उनके शहरों के कुंकू में जलते हुए उनको देख कर धोखे में ना आ जाओ। ताउन कलील, आपने इनको थोड़ी सी दुनिया दी है, थोड़ी सी अला हम जहन्नम और इनका ठिकाना जहन्नम है, वला बिसल मिहाद जो बहुत बुरा ठिकाना है, बहुत बुरा ठिकाना। इसलिए मेरे भाइयों ये जिंदगी अल्लाह की अमानत, ये जिंदगी अल्लाह की नियामत, ये जिंदगी अल्लाह की रहमत, ये हमारा हर लम्हा हर मिनट हर सेकेंड हर वक्त हमारा काम में लगना चाहिए। एक दूसरे की बुराई, एक दूसरे की ऐब जोई, एक दूसरे के अंदर जो है कमी निकालना, ये नहीं मेरे अपने गिरेबान में झांक कर दे दूं कि क्या है क्या नहीं है। एक बात की अगर बात खत्म कर देता हूं, मेरे आका ने फरमाया जन्नत में भी बाद लोग गमगीन होंगे। देखिए क्या बात है, जन्नत में भी बाद लोग गमगीन होंगे। साहबा ने कहा या रसूल शासन मेरा जन्नत ऐसी चीज है जहां आदमी गमगीन हो जाए। फरमाया कि हाँ जब जन्नती को ये याद आएगा कि मेरे इतने दिन गफलत में गुजरे, इतने दिन जो है अल्लाह की याद से गफलत में गुजरे, अगर वो दिन भी अल्लाह की याद में गुजर जाते तो मेरा मकाम और बहुत ऊंचा होता, तो वो उसको सोच कर कम ज़दा हो जाएगा। इसलिए मेरे भाइयों ये दुनिया की जिंदगी जो है गनीमत है। अल्लाह तबारक व तआला मुझे और आपको सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दावाना अल हम्दुलिल्लाह।